अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद आमर और आप देख रहे हैं सी सेलेक्ट की। ये हमारे पास ऑडियोनक का बोर्ड है। ऑडियोनक मॉडल नंबर है 510। ये आप देख सकते हैं। इसके अंदर जो फॉल्ट था मैं अभी रिपेयर किया तो आपको दिखाने के लिए इसको ओपन किया है। तो इसका मसला ये था कि इसकी जो ऑडियो साउंड है ना, वो आईसी बेस भी ठीक दे रहा था, लेकिन ऑडियो जो है वो आउट जब उसके ऊपर प्लस दी जाती थी ना, उसके ऊपर टच किया जाता था तब उसकी आवाज़ आती थी, अदरवाइज़ उसकी आवाज़ नहीं आती थी। और इसकी जो है ये वॉल्यूम है ऑडियो वाला, इसके अंदर भी बेस का ऑप्शन आ रहा था। ठीक है, ये तो बेस वाला है, इसके अंदर भी बेस आ रही थी। तो उसको जब हमने चेक किया तो उसके अंदर ये फॉल्ट आया कि इसका जो एक आईसी है, जो छोटे जो स्पीकर लगे होते साइड पे, एक जो उसका मेन आईसी है वो ख़राब था, काम कर रहा था लेकिन सही काम नहीं कर रहा था। वो हमने रिप्लेस कर दिया है। अब ये ओके है, इसके दोनों साइड्स बिल्कुल ओके चल रही हैं।